ये है 50 रुपए के 10 मोमोज जो कि आपको हर गली मोहल्ले में मिल जाते हैं। और आज हम देखने वाले हैं कि इन मोमोज को घर में बनाने में हमारी कितनी लागत आती है। एक मोमो को जब हमने चीर फाड़ कर देखा तो उसके अंदर हमें प्राप्त हुआ सोया बड़ी, प्याज, पत्ता गोभी और गाजर। तो हम ले आए 10 रुपए के प्याज जिन्हें हमने बारीक काट लिया, 10 रुपए की पत्ता गोभी और उसे भी हमने बारीक काट लिया, 5 रुपए की गाजर उसे तो हमने और भी ज्यादा बारीक काट लिया। फिर हमने ली 10 रुपए की सोया बड़ी, उसे गर्म पानी में भिगा दिया और बारीक काटने का सिलसिला उसके साथ भी जारी रखा। अब लगभग 10 रुपए की कीमत का मैदा लेकर उसे हमने भली भांति गूंद लिया। अब एक बर्तन में 3 रुपए की कीमत का वनस्पति तेल गर्म करके उसमें 4 रुपए की लहसुन को महीन काट कर डाल देंगे। साथ ही डाल देंगे कटे हुए प्याज, कटे हुए गाजर, थोड़ा सोया सॉस, थोड़ा विनेगर, स्वाद अनुसार नमक, बारीक कटी हुई सोया बड़ी और थोड़ा चिली फ्लेक्स। साथ ही डाल देंगे कटी हुई पत्ता गोभी और अगर आपको पूरी तरह स्ट्रीट स्टाइल फ्लेवर चाहिए तो थोड़ा अजीनोमोटो। बस अब समय है